काफ़ी ज़्यादा शोर मचा रहा है इंजन का अंदर में। तो इसका क्या प्रॉब्लम है और कैसे प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको वीडियो के माध्यम से दिखाने वाला। और इसका जो रोलर है, ये जो बेल्ट रोलर है, इसको हम लोग हल्का सा ग्रीसिंग कर लेंगे। ठीक है, मिस्त्री काम किया, कोई भी मिस्त्री इसमें काम किया, हम लोग को मैकेनिक जो काम किए हैं, तो यहाँ पे कोई लापरवाही नहीं हुआ है। ठीक है, तो जिसका तो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों मैं हूँ कमालुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कमाल ऑटोमोबाइल। दोस्तों आज का जो वीडियो का टॉपिक है, ये देखिए TVS एंटॉर्क बाइक। इस बाइक में तो प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है। मतलब तो गाड़ी स्टार्ट तो हो रहा है हम लोग का गाड़ी, लेकिन जो पिकअप दे रहा है, टोटल दे रहा है, जो टोटल दे रहा है, टोटल देने से क्या हो रहा है, जो इसका जो एलोविल है पीछे का, वो मूवमेंट नहीं कर रहा है। अब देखते हैं, काफ़ी साउंड काइट कर रहा है इंजन में। देखिए, हाँ देखिए स्टार्ट तो हम लोग का गाड़ी हो गया। हाँ देखिए इंजन में काफ़ी ज़्यादा साउंड काइट कर रहा है दोस्तों। काफ़ी ज़्यादा शोर मचा रहा है इंजन का अंदर में। तो इसका क्या प्रॉब्लम है और कैसे प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको वीडियो के माध्यम से तो फाइनली देख सकते हैं हम लोग अभी ओपन किया है इसका जो किक साइड। ठीक है, तो दोस्तों किक साइड जब ओपन करके हम देख रहे हैं, ये जो देख सकते हैं, ये जो नाट है ना, ये नाट कहीं से भी इसके अंदर से खोल चुका है। मतलब जब मिस्त्री काम किया, कोई भी मिस्त्री इसमें काम किया, हम लोग को मैकेनिक जो काम किए, तो यहाँ पे कोई लापरवाही नहीं हुआ है। ठीक है, तो जिसके कारण ये देखिए अभी रास्ता में रुक गया ये बाइक। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा परेशान आ गया दोस्तों। तो इसका बेल्ट अभी क्या करेंगे, इसका जो मैकेनिज्म है, इसका जो बेल्ट है, ये रोलर फुलर हम लोग प्लस हम लोग सब ओपन करेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो बना रही है। दोस्तों देख सकते हैं फाइनली हम लोग इसका जो मैकेनिज्म है, हम लोग किक साइड का सब ओपन किया है। और दोस्तों ये देख सकते हैं, ये जो नाट है ना, जो काफ़ी ज़्यादा इंजन में शोर मचा रहा था, ये देखिए ये जो 8 नंबर का जो हम लोग नाट है, ये देखिए यहाँ से निकल गया था। गाड़ी ज़्यादा बहुत ज़्यादा वाइब्रेट हो रहा था और यहाँ से निकल गया। ठीक है, ये कोई मैकेनिक का यहाँ पे लापरवाही है। ठीक है, ठीक से टाइट नहीं किया। ठीक है, जिसका कारण क्या हुआ, ये यहाँ से खोल गया और हम लोग पुली में अटक गया। ठीक है, जिसका कारण ऐसे शोर मचा रहा था। तो चलिए दोस्तों वीडियो बना रही है। अभी इसका हम लोग अच्छा से यहाँ पे वॉशिंग करेंगे, वॉशिंग करके फिर इसको हम लोग फिट करेंगे। और ये सेट तो देंगे, अगर काटा रहेगा तो दूसरा कुछ इसको जुगाड़ करता है दोस्तों। ठीक है, तो चलिए दोस्तों वीडियो बना रही है। और इसका जो शू है, सब नया हार्डली नया लगाया है। ठीक है, पार्टी का कहना है। हाँ एकदम जेन्युइन देख रहा है, ये नया इंस्टॉल किया है। और ये बेल्ट भी नया है। ठीक है, थोड़ा हल्का यहाँ पे थोड़ा चोट आ गया, लेकिन चल जाएगा दोस्तों। ठीक है, अभी चला देंगे इसको। तो चलिए दोस्तों वीडियो बना रही है। अच्छा से यहाँ पे वॉशिंग कर लेते हैं, वॉशिंग करके फिर हम लोग फिट करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो देख सकते हैं फाइनली हम लोग का जो नाट है, हम लोग अच्छे से इसको टाइट कर दिया है। ठीक है, और अभी इसका जो मैकेनिज्म है प्लस शू रोलर वगैरह हम लोग ऐड करने वाला है। ठीक है, अभी देख सकते हैं फाइनली हम लोग का पूरा मैकेनिज्म हम लोग ऐड कर दिया। ठीक है, अभी गाड़ी को हम लोग स्टार्ट करके देखेंगे इसका अंदर साउंड हो रहा है कि नहीं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों वीडियो बना रही है। अभी थोड़ा स्टार्ट कर लेते हैं गाड़ी को। तो देखिए पहले जैसे जो इंजन में शोर मचा रहा था,
पहले जैसे इंजन में जो शोर मचा रहा था, अभी देखिए एकदम हम लोग अभी एयर फिल्टर खोला है, एयर फिल्टर हम लोग इसमें ऐड करेंगे। तो फाइनली हम लोग पूरा एकदम सब रेडी करके आपको दिखा रहे हैं। ठीक है दोस्तों।